एक छोटे से गांव में एक गरीब किसान रहता था। दिन रात वह तपती धूप में मेहनत करता, फिर भी उसकी जमीन सूखी पड़ी रहती। कई महीनों से बारिश की एक बूंद भी नहीं गिरी थी। एक शाम थकाहारा किसान आसमान की ओर देख प्रार्थना करने लगा। तभी बादलों के बीच से एक सुनहरा गिद्ध उतरा, जिसके पंख सूरज की तरह चमक रहे थे। उसने पंख फड़फड़ाए और जादुई बारिश होने लगी। सूखी जमीन हरी भरी हो गई, नन्ही नन्ही कोपले फूट पड़ी। किसान भावुक होकर घुटनों के बल बैठ गया और उस सुनहरे गिद्ध का धन्यवाद किया। आसमान में लौटते हुए गिद्ध ने उसे आशा और जीवन का वरदान दिया। अरे देखो, आसमान से चिड़िया भी आ गई, लेकिन तुमने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।